ये लड़की प्रेग्नेंट होने का नाटक कर रही होती है। तभी पूरे 2 साल बाद उसका पति घर लौटता है। वो दरवाजे से आवाज देता है। बीवी तो चौंक जाती है। वो जल्दी से अपने बैग से चिंगम निकालती है, उसे मुंह से फूंक कर एक बड़ा सा गुब्बारा बनाती है और पेट पर चिपका लेती है। पति मुस्कुराते हुए कहता है, तुम माँ बनने वाली हो, मैं बहुत खुश हूँ। फिर वो उसे एक गिफ्ट भी देता है, प्यार में डूबा हुआ। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर वीडियो ऊपर स्क्रॉल करने की कोशिश मत करना। अगर तुम साल 2025 में अमीर बनना चाहते हो तो तुम्हें 3 सेकंड के अंदर इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। और हाँ, कमेंट में एक लाल दिल जरूर भेजना। तुम्हें मेरी सच्ची कसम। पति गिफ्ट में से अंगूठी निकालता है और गुब्बारे फोड़ देता है। गुब्बारा फूटता है और लड़की का सारा झूठ सामने आ जाता है।